सो अक्सर लोग कहते हैं कोल्ड एंड कफ जैसे कॉमन इश्यूज को प्रिवेंट करने के लिए कौन से क्रिस्टल्स बेस्ट रहते हैं। तो मैं कहूंगा सबसे पहले आप यूज कर सकते हैं क्लियर क्वार्ट्ज। क्लियर क्वार्ट्ज जो है इसे यूनिवर्सल हीलर भी कहा जाता है एंड इसका बहुत ही कामिंग सा इफेक्ट होता है आपकी बॉडी के ऊपर, सातों चक्र के ऊपर काम करता है एंड हाई फीवर्स एंड कोल्ड एंड कफ में काफी आपको रिलीफ देगा। चॉइस नंबर 2 वुड बी ब्लड स्टोन, जो कि आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाएगा और सेल्फ हीलिंग एबिलिटीज को बढ़ाएगा ताकि आप इस तरह के इन्फेक्शन इजीली कैच ही ना करें। चॉइस नंबर 3 वुड बी कार्नेलियन। कार्नेलियन आपकी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करने में और रिवाइटलाइज करने में आपकी बहुत हेल्प करेगा। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव शॉर्ट्स को देखने के लिए डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन और चैनल को भी आज ही सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।